बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नूर किचन एंड रेमेडीज़ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए जो रेमेडी लेकर आई हूँ वो बलगम, दमा, पेट, गैस, बादी, नज़ला के बारे में है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ईज़िली मिल सके। तो चले रेमेडी स्टार्ट करते हैं। करेलों का ख्याल आते ही हमारे दिमाग में करेले का जूस, करेले की सब्ज़ी, कीमे वाले करेले, भरे हुए करेले आते हैं। लेकिन आज की रेमेडी इन सब से बिल्कुल हट कर है। करेलों को हम एज अ मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए आधा किलो करेले। करेलों के छिलकों को आपने अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है और करेलों का बीज के साथ सुखाकर पाउडर तैयार कर लेना है। और ये पाउडर तैयार होने के बाद आपने दिन में 2 मरतबा किसी भी सालन के साथ इस्तेमाल करना है। चुटकी जितना पाउडर आपने सालन पे छिड़क कर रोटी के साथ खा लेना है। 2 दिन के इस्तेमाल से आपको वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। पुरानी से पुरानी खांसी से भी आपको इससे निजात मिल जाएगी और ये रेमेडी शुगर के पेशेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है अब आपको हमारी रेमेडी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी रेमेडी पसंद आई है तो काइंडली कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक, शेयर एंड कमेंट्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिर मिलेंगे आपसे मज़ीद कुछ नई रेमेडीज़ के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।